क्या आपको मालूम है हमें हिचकियाँ क्यों आती है? अगर आप भी सोचते हो कि किसी के याद करने पर आती है तो ऐसा नहीं है। असल वजह हमारे लंग्स के नीचे चिपकाए डायफ्राम मसल है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होके हमें सांस लेने में मदद करता है। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी ढेर सारा ठूस लेते हैं या ढेर सारी कार्बोनेटेड ड्रिंक पी लेते हैं तो ये डायफ्राम लंग्स के साथ ताल से ताल नहीं मिला पाता, जिस वजह से नीचे की तरफ कॉन्ट्रैक्ट होकर हमारे लंग्स अंदर हवा खींचते हैं, लेकिन बीच में हमारे वोकल कॉर्ड की टांग अड़ाने की वजह से ऐसी आवाज क्रिएट होती है जिसे हम हिचकियाँ कहते हैं। और इसे रोकने के लिए आप गिलास पर झुककर दूसरी तरफ से पानी पिए, या दूसरा उपाय कुछ सेकंड के लिए सांस रोक ले, हिचकियाँ ठीक हो जाएगी।